सबसे अच्छा पालन करने वाला कौन है? और कौन होता? बच्चे हैं हमारे देश के छोटे छोटे। बच्चे कैसे मास्टर जी? अब देखो, फैक्ट्री के मालिक चाहते हैं कि फैक्ट्री खुले, दुकानदार चाहता है कि दुकान खुले, हिंदू चाहता है कि मंदिर खुले, और मुसलमान चाहते हैं कि मस्जिद खुले। और मुझे गर्व है अपने देश के छोटे छोटे बच्चों पे। एक दिन भी किसी ने ये जिद नहीं करी कि स्कूल खुले। इसे कहते हैं कानून का पालन।